ਤੁਹਾਡਾ ਗੋਲ ਕੀ ਆ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਰਾਹ 50% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਜੰਗ ਉਹ ਜਿੱਤ ਲਈ। ਇੱਕ ਜਿਹਾ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨੂੰ ਲੜ ਬੰਨ ਲਿਓ ਪਲੀਜ਼, ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਜਦੋਂ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਸੰਗਦੇ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਵਾਲਾ ਕਦੇ ਕੋਈ ਸੰਗਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਨਸ਼ੇ ਕਰਕੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਉਹ ਸੰਗਦੇ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰਨ ਲੱਗੇ ਕਦੇ ਨਾ ਸੰਗੇ, ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਕਦੇ ਨਾ ਸੰਗੇ। ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਜ਼ੂਅਲਾਈਜ਼ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਧਿਆਨ ਕੇਂਦਰਿਤ ਕਰੋ ਦੇਖਣ 'ਤੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੱਬੇ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਵਾ, ਸੱਜੇ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਵਾ, ਖੱਬੇ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਸੱਜੇ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਬੂਟਾ ਕਿੱਕਰ ਦਾ ਲਾ ਦਾਂ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਲੜੀ ਜਾਵਾਂ, ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਅਮਰੂਦ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੇ, ਅਮਰੂਦ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੇ, ਤਾਂ ਮੂਰਖ ਕੌਣ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਜੋ ਬੀਜੂੰਗਾ ਉਹੀ ਆਊਗਾ, ਅਤੇ ਕਿੱਕਰ ਨੇ ਕੰਡੇ ਹੀ ਦੇਣੇ ਆ। ਮਾੜੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾੜੇ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਬਣਾਉਣਾ। ਬੱਚੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਿ ਆਪਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚੋਂ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਟਾਈਮ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੋਗੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਨਾਟਕ ਦੇਖਣੇ ਆ, ਮੇਰਾ 1.5 GB ਪਿਆ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਦੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਆ। ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਿਊਟ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਸਪਾਇਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦਿਸੇ, ਕਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪਰ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਹੀ ਜਾਣਦਾ ਜਿਹਦੇ ਤੱਕ ਉਹ ਪ੍ਰਭਾਵ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਕੋਈ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਵੀ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਸੁਪਨੇ ਦੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਈਂ ਮਤਲਬ ਬਸ ਅੱਜ ਜੀ ਕਰਿਆ ਆ ਗਏ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੋਲ ਹੋਊਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਸੁਪਨੇ ਕਿਸੇ ਸਭ ਦੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਸੁਪਨੇ ਹੈਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕੁਛ ਬਣਨਾ ਵਾ। ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਕਿਹਦੇ ਮਨ 'ਚ ਕੀ ਸੁਪਨਾ? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋਗੇ ਕੀ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਆਹ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਆਹ ਲਾਈਕ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਪੇ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਨਾ, ਕੀ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਜਾਓ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਸੁਪਨਾ? ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਜਕਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਊਗਾ ਲੋਕ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ, ਕਦੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਉਹ ਸੰਗਦੇ ਹੋਣ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ? ਜਾਂ ਫਿਰ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਅਕਾਊਂਟ 'ਤੇ ਹਥਿਆਰਾਂ ਨਾਲ ਫੋਟੋਆਂ ਪਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਹ ਸੰਗਦੇ ਆ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ? ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਸੰਗੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਕਿਉਂ ਸੰਗੋ, ਹੈ ਨਾ? ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਉਣੇ ਹੋ, ਖੇਡਣ ਆਉਣੇ ਹੋ, ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਆ, ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਸੰਗੋ? ਜਦੋਂ ਗਾਲ ਕੱਢਣ ਵਾਲਾ ਮਾੜਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਬੋਤਲ ਲੈ ਕੇ ਸੜਕ 'ਤੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਸੰਗਦਾ? ਅਤੇ ਜੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੰਗਣ ਲੱਗ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹ ਬੁਰਾਈ ਵਧੀ ਜਾਊਗੀ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਵਰਿੰਦਰ ਵੀਰ ਹੋਣੀ ਜਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਉਪਰਾਲਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਆਪਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚੋਂ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਇਸ ਪਾਸੇ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਈ ਵਾਰੀ ਐਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਫਰਕ ਕੀ ਪੈ ਜੂ? ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਹੋਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈ ਜੂ, ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਇੱਕ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਉਣਾ, ਕਹਾਣੀਆਂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਇੰਟਰਸਟ ਆ, 70-80 ਕਹਾਣੀਆਂ ਮੈਂ ਲਿਖ ਚੁੱਕਿਆ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਹਾਣੀਆਂ ਜ਼ਰੀਏ ਦੱਸਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸਮਝ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ। ਕਹਾਣੀਆਂ ਪਸੰਦ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ? ਦੇਖੋ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਦੋ ਦੋਸਤ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਚੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਾਫੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵਾਰ ਵਾਰ ਝੁੱਕ ਰਿਹਾ ਵਾ ਫਿਰ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਝੁੱਕ ਰਿਹਾ ਵਾ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਦੋ ਦੋਸਤ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਉਹ ਦੇਖ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਦੂਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਐਵੇਂ ਕੋਈ ਪਾਗਲ ਹੋਣਾ ਵਾ, ਉਵੇਂ ਕੁਛ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਹੋਣਾ। ਚਲੋ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਕਦਮਦਾਰ ਕਦਮ ਉਸੇ ਵੱਲ ਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਮੱਛੀ ਚੱਕ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਣਾ ਜਵਾਰ ਭਾਟੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਲਹਿਰਾਂ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਲਹਿਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਮੱਛੀਆਂ ਕਿਨਾਰਿਆਂ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਮਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਚੱਕਦਾ ਸੀ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਸਿੱਟ ਦਿੰਦਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਚੱਕਦਾ ਸੀ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਸਿੱਟ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਗਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਪਾਗਲਾਂ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੱਛੀਆਂ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਤੱਟ ਆਪਾਂ ਫੋਟੋਆਂ ਵੀਡੀਓ ਜੇ ਆਪ ਨਹੀਂ ਗਏ ਕਦੇ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਫੋਟੋਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਨਾ, ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਹੋਊਗੀ, ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਸਮੁੰਦਰ, ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਸਮੁੰਦਰ ਆ ਉਨਾ ਹੀ ਵੱਡਾ ਉਹਦਾ ਤੱਟ ਆ ਕਿਨਾਰਾ ਵਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਕਿਨਾਰਾ ਵਾ ਇਸ ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ
इस तरह के दुनिया च किन्ने समुंदर ने ते सब समुंदर के किनारियां ते मच्छियां मर रही ने ते जो तू कर रहा ये नाल किड्डा क फर्क पैजू। तू पंज मच्छियां की जान बचा देगा, दसां की बचा देगा, पंद्रह की बचा देगा, की फर्क पैजू। तो जदों वह बंदे ने फिर जवा कुछ नहीं बोलिया उन्होंने बाला, उन्हें एक मच्छी चक्की समुंदर च सिटदा होया बोलिया, कहिंदा की हो गया, लखां मच्छियां की जिंदगी नहीं बचा सकिया, लखां जिंदगियां च कोई फर्क नहीं पा सकिया, आ एक दी जिंदगी च तां फर्क पै गया ना। तो यही हो रहा सोडे सारयां दे नाल इस वक्त। तुसीं इत्थे आ रहे हो, कोई बुलारा आ रहा सोडे नाल गल कर रहा वा, जिवें पहलां बलवंत सिंह जी आके गए सी ना, इस तरह होर आ रहे ने ते आउंदे रहणगे। ते जिहड़ा वरिंदर होनी काम कर रहे ने, यह चीज़ की कर रही आ, ये उही काम कर रहे ने। किसी ना किसी की जिंदगी च फर्क पऊगा ही पऊगा। सोनू देख के हो सकता कोई होर कुड़ी होवे जिहड़ी चाहुंदी होवे भी मैं कुछ करना, सुपने देखदी होवे ते पर उहदी हिम्मत ना पै रही होवे, क्योंकि साडे अंदर जाक बहुत आ। कुछ भी करदे आ पहलां जाक आ, फिर समाज का डारा, फिर लोगों दीआं गल्लां, इह सारीआं चीज़ां सानू रोक दिंदीआं ने किते ना किते आपदे सुपने देखण तों। भी हो सकदा तुसीं इत्थे आ रहे हो, सोनू देख के कोई कुड़ी कहिंदी होवे भी उह वी जा रही आ, मैं भी जावां, तो वह आऊगी। हुण किने किने इंस्पायर करिया कुड़ी नूं, वह मच्छी की जान बचाई वह बंदे ने, वह कुड़ी नूं सुपने सच करन लई किने प्रेरित करिया? तुसीं। तां इत्थे जिहड़ा काम हो रहा ये नहीं गा कि जिहड़े सोडे लई चीज़ां नूं ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं सिर्फ उही प्रभाव छड रहे ने, प्रेरित कर रहे ने, जिंदगियां बदल रहे ने। तुसीं आपदे सुपनिआं दे राह ते तुर के भी जिंदगियां बदल रहे हो, क्योंकि सोनू देख के होर बहुत इंस्पायर हुंदे होणगे, उहनां दे अंदर भी हुंदा होगा भी असीं भी कुछ करना। गल आ जांदी सीगी उही सुपनिआं दी, जदों तक तुसीं सुपने नहीं देखदे उदों तक किते जाणना तुरदे जांदे आपां, पर सुपनिआं दे बिना तुरना थोड़ा जिहा हो जांदा भी जिवें मान लो पाणी छड्डता पर उहदी कोई डायरैक्शन नहीं गी, खेत च जां किते आपदे घर दे विच लगी क्यारी नूं पाणी छड्डिया होगा, ऐं छड्ड दिंदे हो, खुल्ले ही टूटी चला दिंदे हो, जां इक खाली जी बनाई हुंदी आ उहदे राहीं पाणी जा रहा हुंदा, उहदे राहीं जांदा ना। तो इसलिए डायरैक्शन बहुत जरूरी हुंदी आ, ते जदों सानूं पता असीं कित्थे पाणी लैके जाणा ते फिर पाणी आसानी नाल असीं लै जांदे आ बिना उलझणां च पए। इसलिए जिवें छोटे साडे उस्ताद ने आपदा सुपना दस्सिया, इस तरह के सुपने साडे सारयां दे मनां च हैगे ने ते होणे भी चाहीदे ने। इक जे कहीए भी बिना सुपने दे तुरना ये आ, सानूं मैं 1,000 रुपया देता तो कहता भी आह चक्को, सोडे मूहरे गड्डी आ जां बस आ जां ट्रेन आ जां एरोप्लेन की टिकट, 1,000 च नहीं आनी, चल मैं बजट बढ़ा दिना, ठीक है? तो भी उहदे विच तुसीं आ सानूं बजट देता तुसीं जाओ, तुसीं की करोगे, सब तो पहलां की सोचोगे, कोई जाना जवाब दो प्लीज़। आपां ये मैं सानूं भाषण नहीं देना है, मैं सोडे नाल गल्लां कर रहा वा, सोडे तो भी मैं बहुत कुछ सीख के जा बढ़ना, वो जोश सीख के जा बढ़ना। हाँ जी नहीं उवें नहीं, जे मान लो भी कितने जाना वा, मैं तेनों कहना भी आ लेके जा पैसे, सब तो पहला दिमाग च की आऊगा? जाना पैना, तो जाना कित्थे आ, पहला तो यही सोचोगे भी मैं जाना कित्थे आ, है ना? जाने के तुसी की डिसाइड करोगे, बह जाओ तुसी कोई ना, थैंक यू। आ इंट्रैक्शन होवे ना उहदे नाल इंजॉयमेंट हो जाती है, साडे लई चीज़ां लाइट हो जांदियां ने। जदों मैं भी कॉलेज दे विच स्कूल दे विच स्पीचां सुनदा रहा सी, उदों असीं भी सोडे नूं कदों खड़ा छड्डेंगा ना, पर फिर हौली हौली पड़ा दर पड़ा जदों अगे गए फिर एहसास होया कि ये चीज़ां आम नहीं गियां, इन्हां दा असर आ। कई बार हो गया मीह तो पई जांदा हुंदा, पर जिहड़े भांडे मुद्दे वजे पए आ वो की करनगे? वो मीह पै जाना जिन्ना मर्जी पै जाए वो भांडे फिर भी सुके तो सुके रह जाएंगे, क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने आप नूं सीधा नहीं करिया, तो जिहड़े सीधे होणगे वो की करनगे? भर जाएंगे। तो गल्लां जिहड़ियां जदों भी कोई एफर्ट होंदे ने उहदे च जदों आपां दोवें पासे दी इनवॉल्वमेंट करांगे तो बस कुछ इधरों जाऊगा तो सोडे तो कुछ लै जाना, वह एनर्जी लगे आनी है भी हाँ जदों इंट्रैक्शन होवे, फीयर नहीं, कोई डर नहीं, कोई संघ नहीं, गल्लबात दे विच इनवॉल्व होना वा। हुण गल आ गई सी बई बिना साडे कोल पैसे भी आ गए, तुसीं जाना चाहुंदे हो किते, सानूं यही नहीं पता मैं जाना कित्थे, फिर की करोगे? कुछ भी नहीं ना, बस च बह गए, हुण बस वाला आऊगा, हाँ जी कित्थों दी टिकट कट्टा, मैनू पता नहीं, वह की कहूगा? मेरे थले उतर जा, है ना? तो उही सोडे माइंड च क्लीयर होना चाहिए भी मैं जाना कित्थे आ, उवें सोडे माइंड च अज क्लीयर होना चाहिए भी तुसी जिंदगी च किस दिशा च जाना, की बनना चाहुंदे हो, सोडा गोल की आ। जदों ये क्लीयर हो गया फिर सोडे लई राह
50% तो ज़्यादा तुसी जिहड़ी जंग उह जित ली, राह सौखा हो जूगा। तो इस लई पहलां तां इह देखो भी इत्थे की आ उहदा असर पैंदा साडे सारिआं ते। सुण चो कोई एक जणा कुर्सी ते आ के बैठ सकदा? हुण मैं तुहानूं हुण आया ना गल्लां करनियां ते कह देणा भी जो इत्थे उहदा असर हुंदा, जे मैं तुहानूं दिखा दां भी हुंदा वा, फिर करो कोई जणा हौसला। क्यों संगी जाने तुसीं? प्लेयर लोग हो, प्लेयर लोग कल नूं ओलंपिक च जाओगे उदों संगोगे, उदों कहोगे भी जिवें आ दे हुण अपने गोल्ड मैडल आया है ना। तो वह जे वह प्लेयर संगी जाता भी यार मैं कितने सट दूँ, मैं कितने सट दूँ, तो छोटा थोड़ा जहा शायद तेन वो चीज़ का थोड़ा जहा वो अजय कोई बड़ा बच्चा भी ना थोड़ा जहा जी चीज़ करवानी है होर च लियाऊंगा तेन, मैं तेन तो सदा सदा दूंगा होर चीज़। एक जना आओ, तुम आओ, संघ्या ना करो, गल उ आ गई है। ध्यान रखो भी माड़े काम करने वाले नहीं संघते, तो चंगे काम करने वाले संघणगे तो माड़िया की गिनती बधूगी, उन्होंने हौसले बधनगे। मैं टूना तो नहीं कर लगे कोई मैं एक चीज़ लैके आया थोड़े लिए, अखा बंद करो एक मिनट लिए, जो मैं बोल रहा उन्होंने ध्यान नाल सुनो, ठीक है? तो थोड़ी अखा के अगे बंद होने के बावजूद वो चीज़ दिखाई देगी जी मैं बोल रहा, ठीक है? थोड़े स्कूल का बैग जोड़ा शायद खूंजे लग्या पे लॉकडाउन करके, ठीक है? सोडे इस ग्राउंड का एंट्री गेट, एक लाल रंग का सेब, हरे हरे पत्ते वाला दरख्त, हरे रंग का घा। अखा खोलो, इन्हां चो कोई चीज़ दिसी दिसियां? हाँ, फिर जाने के तुसी राइट परसन हो इस चीज़ लई जिहड़ी मैं करनी है। मैं चेक कर रहा भी बंदा सही है जिन्हें मैं बिठाया। ऐ करो हुण गोडे ते हाथ रखना इस तरह, तो थोड़ा जा इत्थे रख लो, अगे हाथ कर लो, इनू फड़ लो, एक छड्डो एक मिनट लई। मैं थोनू कहूँगा तुसी की करना, इनू हाथ नू जमा नहीं छेड़ना, ना हाथ आपदा स्टेबल रखना, ना गोडा हिलना चाहिए, ना लत्त ना हाथ, ठीक है? बट दिमाग दे विच जो मैं कहना वो उवें होना चाहिए जिवें पहला चीज़ा दिस रही सी, कल्पना हो रही सी ना, सुपने देख देना इत्थे वो देख देना एग्जैक्टली उवें। कई बार हुंदा कम करदे झाड़ू लाउंदे भी दिमाग च कहानी चली जांदी, जिहड़ी फ्रेंड नाल लड़के हटिया उहदी नेरी बन्नी पैंदी है दिमाग च, वो जिन्नी कलैरिटी नाल वो चीज़ देख रहे हुंदे उन्ने नाल देखना, ठीक है? जदों मैं कहूँगा सज्जे तो खब्बे जाने कि लैफ्ट टू राइट, तो दिमाग दे विच आ चीज़ देखनी है भी ये खब्बे तो सज्जे जा रहा, ठीक है? दिमाग दे विच विजुअलाइज़ होना चाहिए, विजुअलाइज़ मतलब थोड़ियां अखा सामने चीज़ दिसे भी ये खब्बे तो सज्जे जा रहा, ठीक है? जे मैं कहूँगा भी दिमाग च सोचो चंगी तरह ध्यान नाल भी ये अगे पिछे जा रहा वा, आप अगे पिछे, ठीक है? जे मैं ये कहता भी ये गोल घूम रहा, तो की सोचना भी ये आए गोल घूम रहा, ठीक है? गोल का मतलब आए वाला गोल नहीं, भी इतने इतने घूमी जाता कला, आए घूमता कोई चक्कर नहीं, वो भी गोल या आए घूमना, ठीक है? हम तुम जिते पहला पोजिशन पर रखा सी उत्थे, तो इनू तो अगे स्टेबल कर लो। कंडीशन की सी? हाथ नहीं हिलाना, दिमाग च सोचना। हुण तुसीं दिमाग च मेरे वाल झाक के दिमाग च सोचना वा भी यह आ जिहड़ा खब्बे सज्जे हिल रहा वा, कोई ना उधर भी देख सकते फ्री हो, कोई वो नहीं गा। दिमाग च चंगी तरह विजुअलाइज करो भी यह आ जिहड़ा खब्बे सज्जे जाना शुरू हो गया, ध्यान केंद्रित करो देखण ते। एक बारी खब्बे जा चुकया वा, सज्जे जा चुकया वा, खब्बे जा चुकया, सज्जे जा चुकया, खब्बे जा चुकया, सज्जे जा चुकया, खब्बे जा चुकया, सज्जे, खब्बे, सज्जे, खब्बे, तुसी देख रहे हो पाछले हिलन लग गई, खब्बे सज्जे जा रही है ना। हुण तुसी दिमाग च करना भी गोल घूमन लग गया, दिमाग च विजुअलाइज करना ये आए आए हौली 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 आए गोल घूमना शुरू हो गया, होर तेज होण लग गया। हुण ये की हो जाता है, होर तेज हो गया, गोल घूमी जा रहा वा, तुसी विजुअलाइज करते जा रहे हो, उन्हूं देखते जा रहे हो, वो गोल घूमना शुरू हो गया, वो सर्कल बड़ा होने लग गया, हौली हौली थोड़े तो छोटा गोल घूम रहा। हुण तुसी इमेजिन कर रहे हो भी कितने अगे जा रहा पिछे जा रहा, हुण ये अगे जा रहा पिछे जा रहा, अगे पिछे, अगे गई वाशल पिछे गई वाशल, अगे गई वाशल पिछे गई वाशल, होर विजुअलाइज़ कर लो चंगी तरह ताकि होर तेज़ हो जाए, हो तो रहा अगे पिछे जा रही है बस, कि होर डायरेक्शन से बोल रही है जां जिवें मैं बोल रहा उवें जा रही है, अगे पिछे जा रही है ना। चलो ये अपने को टाइम लिमिटेड आ, हुण मैनूं इह दस्सो भी तुसीं इहनूं हिला रहे सी बाशल नूं जिवें मैं कह रहा सी, जां फिर तुसीं सिर्फ दिमाग च सोच रहे सी? देख ही रहे सी, बस
दिमाग विजुलाइज कर रहे सी ते तुसी फील करे भी हिल रही सी उमी तुसी नहीं फील करे अभी जे खब्बे सज्जे कह रहे हो ता खब्बे सज्जे हो रहा सी हां तुसी देखया दैट रखन लेने कहना कह दियो नहीं लग गया ता नहीं कह दियो उमी हो रहा सी हुण सोच के देखो भी एक बाशल आ इहदा इक नाल इक धागा फिजिकली कोई उमी नहीं जे इत्थे सोचे दा असर इहदे तक पहुंच गया ते सोडे इत्थे सोचण दा असर सोडी जिंदगी ते नहीं होऊगा होवेगा ना बहुत असर होवेगा सोडी क्लास दे विच भी बहुत जवाक होणगे जिहड़े सोनू भी लगता होगा भी आए जे का तू कर दिया गालां कढ़नियां मंदा चंगा बोलना लड़ना तुसी जाके बैठ सकदे हो ते जे कुर्सी पसंद आ ते बैठे रहो इह ना कहदा मैनूं कुर्सी उठा दे ना ते हुंदे आ ना असल च की आ उन्हां दी जिंदगी उस तरह तां बन रही है क्योंकि उन्होंने उत्थे गलत चीज़ां बसा रखियां इत्थे इत्थे सोडा चंगा रखण दा असर सोडी जिंदगी च उस तरह चंगा असर दे तौर ते उभरूगा जिस तरह इस बाशल नूं खब्बे सज्जे सोचण ते उन्हां दी कोशिश सी भी मेरा हथ जमा ना हिले हुंदी भी आ जदों कोई ये ट्रिक वैसे मैं जादूगर तो नहीं पर जदों दिखाउंदे ना ऐ हुंदा फेल हो जाए फेल हो जाए फेल हो जाए पर वह कितने ना कि अपने कंट्रोल से पर फिर भी हिल रही थी थोड़ा टाइम लाउंदे ये जिहड़ी मूवमेंट थोड़ी थोड़ी इन्नी इन्नी हो रही कहण दा भाव यह मैं क्यों करिया ये इसलिए करिया भी जो थोड़े दिमाग चाहो थोड़ी जिंदगी नूं असर प्रभावित करदा इसलिए कोशिश करो कि इत्थे चंगीआं चीज़ां ही रखणीआं ने मंदा चंगा सानूं पता हुंदा की आ बस मन्नण ते करन दे विच फर्क आ जांदा जे थोनू पता भी कोई चीज़ गलत आ तो वह गलत ही आ उन्हूं ना करो क्योंकि जे अज तुसी करोगे थोड़े दिमाग चो गलत चीज़ रख लोगे उहदा असर थोड़ी जिंदगी च आऊगा जिवें इत्थे बूटा किक्कर दा ला दां ते कल नूं मैं सारी दुनिया नाल लड़ी जावां यार इहनूं अमरूद नहीं लग रहे अमरूद नहीं लग रहे तां मूर्ख कौन होया मैं जो बीजूंगा उही आऊगा ते किक्कर ने कंडे ही देने माड़ियां आदतां माड़ियां सोचां ने सानूं माड़े इंसान ही बनाउणा सब नूं लगदा हुंदा कि मैं जो कर रहा नहीं मेरा कंट्रोल आ पूरा मैं अज दो पैग ला रहा कोई चक्कर नहीं मेरी बोतल मैं बोतल ते नहीं जांदा पर जदों तुसीं शुरुआत कर ली माड़ियां आदतां दी उत्थे पहुँचोगे पहुँचोगे क्योंकि राह वा जे मैं इधर नूं तुरूंगा तो उस कंध तक जाऊँगा इधर नूं तुरूँ उस कंध तक तो इसलिए एक कोशिश करनी है आपके दिमाग चंगी सोच रखनी आ दुनिया के बहुत तरह के लोग होंगे ने चंगे भी होंगे माड़े भी होंगे प्रभावित होना तो चंगे लोगों तो ही होना वा सिफत करनी है तो चंगे लोगों की करनी आ हसना वा गलों पर तो चंगिया गलों पर हसो खुश होवो क्योंकि इतों असी एक्सैप्टेंस आ जे तुसी चंगी चीज़ के नाल गलबात इंट्रैक्शन करते हो तो उतों सू आ रहा मैं एक छोटा जिहा होर किस्सा सुनाउणा भी असी किवें सोकदे आ चीज़ा मैं ना आई मेरे दोस्त दे नाल असी गड्डी च जा रहे सीगे ते मतलब जांदे आ दे गड्डी दे विच उहने नींबू दे लाइक लैमन फ्रैगनेंस दा सीगा नींबू दा सी उह कुछ उहदे टंगिया होया सी उहदे नाल नींबू दी जिवें स्मैल हुंदी आ फ्रैशनेस हुंदी आ उस तरह की फ्रैशनेस आ रही सीगी ते मैं जाके बैठा गर्मी दे दिन सीगे बैठे असी गल्लां बातां करियां आपदा गड्डी दे विच जिथे जाणा सी जाके वापस आ गए वापस आ के मैं आपदी शर्ट नूं कमरे च टंगता ते मैं बाद विच नोटिस करिया क्योंकि उदों कई बार हुंदा ना सानूं कहिंदे यार स्मैल आ रही है पसीने दी आपां कहिंदे मेरे चो कित्थे आ रही है क्योंकि आपां जिहड़ी भी स्मैल चो है चंगी जां माड़ी आपां नूं उदों नहीं आ रही हुंदी थोड़ा हट के स्मैल करोगे तां पता लगू मैं उह शर्ट टंगती बाद विच मैं आ के जदों कमरे च वड़िया तां मैं महसूस करिया भी कमरे चो उही फ्रैगनेंस आ रही सी जिहड़ी उह लैमन वाली गड्डी च सी किवें मेरी शर्ट ने उह सोक ली सी गड्डी चो ते उही शर्ट ने कमरे च फैलाती हुण जे उह शर्ट चीज़ां सोक सकदी आ महक सोक सकदी आ ते साडा दिमाग तां हर वक्त सोक रहा वा एक बहुत मतलब कोई महान बंदा उहने कहा कहिंदा यू आर एवरेज ऑफ यूअर क्लोजेस्ट 5 परसनस तुसीं आपदे सब तो नज़दीकी 5 बंदियां दी एवरेज हो जे माड़े बंदे ने 5 आले दुआले तो उन्हां दा थोड़ा थोड़ा गुण सोडे अंदर सोक लोगे जिवें मेरी शर्ट ने उह महक सोक ली सी तो उही फिर तुसीं थोड़ा थोड़ा मिक्स हो के बन जाओगे तो इसलिए अगला मैसेज की आया पहला सुनू मैं नाल दी नाल सम अप कर रहा भी मैं की कर रहा पहला आपदे अंदर सुपना जरूर रखो इत्थे चंगीआं आदतां रखो जदों इत्थे चंगा रखिया उहदा असर थोड़ी जिंदगी च आऊगा तो वह जदों चंगा असर जिंदगी च आऊगा तो फिर जिंदगी सोहनी बन जाऊ यही चाहते आप सारे सोहनी जिंदगी खुशहाल जिंदगी अमीर भी होइए पैसा भी आऊगा क्योंकि आऊगा ही आऊगा कितने ना कितने जरूरत सारा कुछ आऊगा जो तुसी जिंदगी नू सही ट्रैक ते चूज़ कर लिया पहला गोल पहला जिहड़ा सबक सुपने देखने आ सोहने सुपने देखने आ दिमाग च गल्लां रखणियां चंगीआं गल्लां रखणियां ने ते उहदे विचों जिहड़ा आपदा विजन आ उहनू वड्डा करके रखना वा इह ते लास्ट ते इक एक्टिविटी करांगे जल्दी जल्दी नबेड़दे आ ते वी जिहड़ा तुहाडा देखण दा नज़रिया उह वड्डा रखना वा ठीक आ हुण
मैं ये प्रोमिस की उम्मीद कर सकता भी तुसी सारे आपकी जिंदगी देख के चलोगे भी चंगा चंगे नू ही सिलेक्ट करोगे। केड़ा केड़ा प्रोमिस करता हाथ खड़ा कर सकता? वादा किया है तो निभाना पड़ेगा, ठीक है ना, तोड़ूगा तो नहीं कोई भी पक्का, क्योंकि ये हाथ डाउन कर दो, ये छोटी जिंदगी दे विच ये जिहड़ी सिलेक्शन है ना वो बहुत मायने करूगी, बहुत कुछ रखूगी। टी शर्ट लैन जाने हो, शर्ट लैन जाने हो, सूट लैन जाने हो, कदे होया भी जिहड़ा मिलदा दे दे यार, पता नहीं बेचारा दुकानदार हाथ खड़े कर दिंदा, वो कोई तो सिलेक्ट कर दो मेरा खड़ा छड़ दो क्योंकि वह पारा वध रहा इन तैह फेर लाने पैनिया, खास कर लेडीज़ के होंगे ना, तो उत्थे एड्डी सिलेक्शन कर दौ, एड्डा ध्यान लाने तो जिंदगी आदत उन्होंने ध्यान लाना बनता नहीं। ये आदत की ने, वो बी ने किकर का बी आ जा अंब ज अमरूद का बी आ, जो बीजा वह बढ़ना, तो इसलिए जिंदगी आदत आपके आले दुआले के लोगों का सर्कल सदा चंगा रखो, यदा असर पौगा पौगा तो बाकमाल पौगा, यह जे रुख बनोगे भी आप तो जोड़ा रुख विशाल आपकी महत्ता तो वही वही आ, वो पता नहीं किन्ने होर लोगों को छां दिंदा वा। हुण काफ़ी मेरे हिसाब नाल हो गए 15-20 मिनट तां, ते दस दौ जो लग रही है एवं बहुत कहते भी वीर कितने एवं धक्का करी गया अच्छा लग रही है गल बात पक्का, फिर जे मैं अगली बार कुछ करवाने लिए इतने सदू आवेगा आवेगा प्लेयर आ, ठीक है। तो इस तरह थोड़ी जी छोटिया छोटिया गल्ला ने ना इन्हों का असर बड़ा होंगे वा, तुसी कोशिश करनी आ भी फ्रेंड सर्कल आडा आपका एक समाजिक दायरा जोड़ा समय के नाल वा हों जाना, जिमें हम स्कूल होंगे क्लास के फ्रेंड, फिर स्कूल के क्लासा तो सीनियर ज जूनियर के फ्रेंडशिप होने लग जाती अपनी दोस्त बन जाते हैं, है ना, फिर कॉलेज जाने स्कूल वाले कितने गए नहीं होंगे वह भी आ, फिर कॉलेज दे आ गए, फिर जो पोस्ट ग्रैजुएट करनी किसी और यूनीवर्सिटी जा वड़े उत्थे भी दोस्त बन गए, तो फिर समाज पिंड दे विच भी विचरना, तो दायरा बड़ा होंदा जाना। जे अज तुसी आपदे अंदर सोहनिया चीज़ां समाओगे तो थोड़े दायरे दे विच आउण वाले लोग भी आए थोड़े कोल आया करनगे, खिचे आया करनगे भी यार मैनू आह बंदे नाल टाइम स्पेंड करन दा मौका मिले। मैं अपने आप जे गल दी खुश नसीबी समझदा वी रब दी कृपा ला लो जां कुछ भी ला लो, मेरे पिंड तों लैके मेरे फ्रेंड सर्कल दे मतलब जे किसी नूं लगता भी मैं कोई गल नहीं किसी को शेयर कर पा रहा, वह भी मेरे नाल कर लेंदे ने, क्यों उन्हां दीआं भावनावां दी पहली गल इज्जत आ, कोई जजमेंट एटीट्यूड नहीं, जजमेंट ना लगाया करो किसी की भी, उस तरह जिहड़ियां ये चीज़ां ने इहदे नाल अगे दी अगे मतलब जिहड़ा थोड़ा दायरा वा ये चीज़ां ने ये वधदा जाणा वा, इहदे नाल थोड़े जिहड़े प्रभाव ने ये वधदे जाणे ने, तो इसलिए सोच के चलना भी जो तुसी सोचते हो जो तुसी देखते हो उहदा एक थोड़ी जिंदगी ते भी असर पैना ते दूजियां ते भी पैना। एक हुण गल आ गई, मैं कह रहा भी दिमाग दे विच वधिया रखना है ना, इहनू थोड़ा जिहा आपां इहनू भी देख लईए, क्योंकि देखी चीज़ ज़्यादा दूर याद रही है, आ बाशल वाला चीज़ नहीं भुलते कोई, तुसी आओ आ जा, तू तो आना सी हीरोइन, मैं तेरे बिना गए गल ही नहीं करनी अगे, तू हुण मेरा आड़ी बन चुके, आ जा आ जा, तुसी भी आओ, कमरा बनाउणा आपां इधर, तुसी भी हथ ज्वाइन कर लो इस तरह, ठीक है, तुसी भी आ जाओ, तुसी अगे वाली कंध बन आए, ठीक है, एक जना तुसी उधरली साइड आ जाओ, आ वायर छड़ दो माड़ी तार आ थोड़े पैर थले, हुण देखो भी इधरले पासे पईआं खूबसूरत चीज़ां जिवें मान लो गुलदस्ते पए ने, सोहणियां माइकां पईआं ने, ठीक आ, सोहणे सोहणे परदे पए ने, इह हैगा अपना कमरा, ठीक आ, कमरा बन चुकिआ, हुण थोनू मैं कहा सी इधर ध्यान नाल तुसी आउणा ते तुसी भी आउणा, ठीक आ, तुसी भी आओगे फिर आए किवें छड़दा, मैं छड़दा किसे नूं नहीं मैं, ठीक आ, हुण की आ रहा इधरली साइड पिया सोहनिया चीज़ा गुलदस्ते मैकां चंगिया चंगिया चीज़ा, तो उधरली साइड की रख रहा मैं, इस थान ते मैं ढेरी ला रहा वा की रहा, मैं सब्जियां दे छिलके फलां दे छिलके थोड़ी जी मिट्टी की ढेरी ला दिना वा, ठीक है, जाने के वाधू घाटू चीज़ा। हुण तुसी उठ के आयो, तुसी की करना इतों उठ के, जे तो थोड़ू लगता इधर सोहनिया चीज़ा चो कोई चीज़ चक गया सोडा कमरा वा भी मैं वो रखनी आ, तो इतने आके कमरे च बढ़ के आपकी सीट पर जाके बह जाओ, जे थोड़ू लगता नहीं भी उधर जोड़ा समान पिया की पिया उधर, हाँ ये चीज़ा, जे थोड़ू लगता मैं आपके कमरे चो सजा तो उधर, जाने के जड़ी चीज़ तुम भी
जिहड़ी चीज़ तुहानूं चाहीदी है उधर जाके कमरे च आपदे चीज़ रख जाओ तो जाके बह जाओ। नकली खेडदे हुंदे ना भोग भोग लैला, उवें समझ लो भी इत्थे चीज़ां पईआं उधर रखणीआं। हाँ बह जाओ, हुण तुसीं आओगे। अजय सिंह साहब तुसीं भी आओ जी। की गल यार, उधर दे पासे कोई भी नहीं गया, कदों नहीं गए उधर? कोई मतलब लड़ाई हुई उधर दे पासे नाल, लड़ाई उधर थां नाल की, कदों नहीं गए? वजह की है? एक कमरा सी सोडा, तुसीं इधर पासे सोहणियां चीज़ां ही चक्कियां क्यों, दसो वजह तो होगी कोई ना कोई। आए यार छोटा उस्ताद ज़्यादा चल रहा वा, दसो तुसीं भी। वेरी गुड वेरी गुड, तुसी दसो थोड़ा रीजन। नहीं डिटो कापी पेस्ट ही कर दो कर दो ना, यही रीजन है ना। चलो नहीं दसना तो कोई ना, मैं चलो अज रुस के जाना, अगली बार मना लो जे कदे फिर आए। नहीं रुसया नहीं, मजाक कर रहा। की चीज़ आ, तुसी भी बह जाओ हुण भी। थैंक यू सो मच सारिआं दा इनवॉल्व होने। हुण की चीज़ सी, इह थोड़ा कमरा सी, फिर सिलैक्शन करी, सूटां लई भी सिलैक्शन करी, कमरे की भी सिलैक्शन करी, भी मैं इधरों चंगी चीज़ चक के रखनी है। मेरा कमरा खूबसूरत होना चाहिए, महकदार होना चाहिए, मेरे कमरे के कोई गलत चीज़ नहीं होनी चाहिए। जा तो इधर भी सकते सब्जियां के छिलके लिया के टेबल पर चैन लो, पर नहीं चुने क्यों? क्योंकि गलत चीज़ है, नहीं चाहिए सानू। कमरा साफ खूबसूरत चाहिए। उस तरह आ दिमाग है ना जिहड़ा, ये थोड़ा कमरा वा, इत्थे की रखदे हो, ये फिर तो सोचो, डिसीजन लो, पॉजिटिव इंस्पायर्ड ते अच्छी सोच ले ही रखनी है इत्थे। तो जदों ये चीज़ा आ गई फिर अपने आप आऊगा। हुण एंड कर ही लईए है ना। तो हुण गल आ गई सी सुपने देखण तो, असीं गल शुरुआत करी सी, फिर आ गया सी सुपने देखो, जिथे जी करदा देखो, जिन्ने वड्डे देखण नूं जी करदा देखो, फिर उन्हां नूं पूरे करन लई मेहनत शुरू कर लो। गोल सैट करो भी मैं जाना कित्थे आ, जे मैं इत्थों लुधियाणे जाना तां मैनूं पता होवे मैं लुधियाणे जाना, मेरे कोले भावें सारे साधन होण पर जे मैनूं पता ही नहीं मैं कित्थे जाना, फिर मैं कितें भी नहीं पहुँच सकूँगा। इसलिए गोल सैट करो मैं जाना कित्थे आ। दिमाग सोडा वो कमरा वा जिहड़ा सब तो इंपोर्टेंट आ जिंदगी च, ते इत्थे की रखना ये सोडी चोण आ, सिलैक्शन आ सोडी, ते इसलिए इहनू सदा सही रखना वा इस कमरे दे विच। ते उहदे बाद विच आपदे दोस्त सदा सही चुनने ने। एक जिहा गल नू मेरी नू लड़ बन लिओ प्लीज़, सारियां गल्लां चों जरूरी आ। जदों गलत काम करन वाले दुनिया च संगदे नहीं ना, गालां कढ़न वाला कदे कोई संगदा नहीं ना, नशे करके सड़कां ते तुरे फिरदे ओ संगदे नहीं ना, तो तुसी किताब लैके तुरन लगे कदे ना संगे, चंगा काम करन लगे कदे ना संगे। इत्थे आ रहे हो, जो तुसी इत्थे आके कर रहे हो ना, आपदी जिंदगी नूं तां बेहतर बना ही रहे हो, होर कई जवाकां दे मन च बलबले उठा रहे हो भी वह ग्राउंड च जांदे ने, वह कुछ कर जाणगे, असी भी करना, असी भी जाणा। तो इसलिए ये चीज़ नूं सदा करदे रहना वा, चंगी चीज़ तो कदे पिछे ना हटो। एक बारी मतलब नानक सिंह नावलकार होए ने, उन्हां नूं एक पत्रकार ने पूछया भी तुसीं इन्नियां कहानियां नावल लिखते, इहदे नाल समाज च जुर्म क्राइम माड़े काम तो रुके नहीं गए, फिर इन्हां लिखियां दीआं इन्हां किताबां दा फायदा की आ? तां नानक सिंह ने वह बीबी तो पूछया, जिहड़े पत्रकार सीगे, कहिंदे भी बीबी मैनूं आए दसो भी तुसीं झाड़ू घरे रोज़ लाउणे हो? कहिंदी हाँ जी। ते कहिंदे फिर रोज़ कातों लाउणे हो, मतलब भी इहदा की फायदा? वह कहते भी जे मैं रोज़ झाड़ू नहीं लाऊंगी तो फिर कूड़ा कट्ठा हो जू। तो नानक सिंह ने यही जवाब दिता भी जे मैं लिखना बंद करता, चंगियां चीज़ां नूं शेयर करना बंद करता, तो ज होर भी लेखक उन्होंने आपदी नहीं भी कोई भी बंदा लेखक आ जा फिर कोई भी जरिए चंगा चीज़ फैला रहा, जे उन्होंने बंद करता तो समाज च कूड़ा बहुत बढ़ जू। जिमें अपने घर झाड़ू लगाना बंद कर दो, कूड़ा बढ़ जू। कूड़ा आना कदे भी बंद नहीं होया तो ना होना। माड़े काम करने वाले भी सदा रहने हैं, चंगे काम करने वाले भी। जदों की शायद पृथ्वी साजी गई है बनी आ, जदों तक रहूगी माड़ा चंगा दोवें रहना। इसलिए पर आपां की राह चाहना वो अपनी चोण। तो इसलिए तुसी वो कूड़ा साफ करने वाले बनो, खलारन वाले ना बनो, ठीक है? तो हुण एक आखिरी गल कहूँगा कि पानी अर्गे बनो। क्यों कह रहा? पानी निम्रता नाल चलता, निमाणता नाल चलता। तो जदों थोड़ी जिंदगी निम्रता ना, सानू इज्जत प्यार ਮੱਲੋ ਮੱਲੀ ਮਿਲੂਗਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਹਿਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ, ਵੱਡਾ ਜਾਂ ਛੋਟਾ ਵਾ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਜੱਜ ਨਾ ਕਰਿਓ ਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ
सीखने लिए सब दे कोले कुछ ना कुछ होंदा उतो सीखन वाले बनो। ठीक है, दूजी गल कदे किसी भी तरह के होर फर्कों के पै के नहीं करनी किसी भी तरह के भी ये तो शायद ये तो मैनू की मिल जू कौन की छुपाई बैठा अंदर सूनू पता नहीं गा, इसलिए ये चीज़ नू करना। तो पानी की गल मैं की करी आ भी निम्रता वल पानी जाता पर पानी च ताकत भी बहुत होंगी है ना, पानी जो हड़ आते बहुत कुछ बहा दिता वा बड़े बड़े पत्थरों चीर दिता पानी, एक थान पर लगातार बूंद डिगी जाती है घर च जिथे कोई टूटी लीक रही है ना वो थले टाइल लगी आ जा प्लास्टर कर इट पई आ कुछ भी देख लो वो एक सुन छोटा जा सुराख टाइप दिसूगा ही दिसूगा, तो पानी च मजबूती भी आ निम्रता भी आ। सिख धर्म च छेवें गुरुआ ने शुरुआत करी सी मीरी ते पीरी दी, सोडे अंदर संत भी होना चाहिए, सोडे अंदर सिपाही भी होना चाहिए, सोडे अंदर निम्रता भी होनी चाहिए, तो जो सोडे गोल ने सोडा गलत आ कुछ उदों सोडे अंदर जोश भी होना चाहिए। ठीक है, पर पानी कदे जे एक मतलब डायरेक्शन दे बिना हो जाए फिर वो वेस्ट हो जाता, तो जेडे सोडे कोच ने सानू गाइड करने वाले ने ये अनुशासन दियां डिसिपलिन दियां कंधां ने जिहड़ियां सोडे लई बेहद जरूरी ने। जे डैम सुनिया पता डैम की हुंदा की हुंदा कोई ना दसो, पानी हुंदा वा डैम मतलब बहुत अपने ना बिजली पैदा करने लई वरते जांदे आ, हाइडल प्रोजेक्ट होंदे आ, थर्मल प्रोजेक्ट होंदे आ, होर उस तरह के होर प्रोजेक्ट होंदे आ, न्यूकलीयर प्रोजेक्ट होंदे आ, थर्मल तो कोले तो बिजली बनाउंदे आ। ठीक है, न्यूज़ दे विच आया सी भी कोला मुक रहा वा जां उस करके प्लांट बंद हो गए, एक होंदे आ पानी तो बिजली बनती है, वह हाइट तो पानी इकट्ठा करके सीटा जाता थले टरबाइन होंगी पानी बजा वो टरबाइन घूमन लग गई वो जनरेटर वो घूमन लग गया बिजली पैदा होगी, ये प्रोजेक्ट होंगे। तो डैम बहुत विशाल चीज़ होंगी है, तो वो इन्ना पानी होंगे भी जो कदे एक कंध टुट जू ना तो बहुत तबाही कर सकता क्योंकि पानी बहुत है, वो डैम उ पानी आ, जे डैम आ तो वह बिजली पैदा करके साड़ी जिंदगी वधिया बना रहा, तो जे उ कंधा साइड पर हो गई तो वेस्टेज वो पानी की भी तो लोगों की भी बर्बादी कर दी। इसलिए सोडे जेडे कोच ने गाइड ने ये अनुशासन दियाँ जड़ियाँ एक डायरेक्शन दे रहे प्लीज़ उन्होंने रहो, तो उन्होंने मतलब बिना किसी तरह की जजमेंट दे जां किसी भी तरह के जिमें वो कहें सीखो तो सीख के अगे जो तुम जाओगे ना फिर जो तुम बनोगे वो बस यही होगा भी हर कोई सोनू मिलना चाहता होगा, हर कोई सोडे लिए ताड़ियां मारूगा घर बैठा जिमें अपने ओलंपिक के जितने जिन्होंने जितिया सी ना उन्होंने असी मारियां सी, तुसी भी शायद जे देखिया वो तो मारियां होनियां भी वाह गोल्ड मैडल लिया सिल्वर लिया, जे कोई प्लेयर नहीं भी जितया वो भी बजियां भी तू उ जाके जो करता वो बहुत आ बहुत वड्डी गल हुंदी आ। तो बस इस नाल मैं समअप करदा, चंगे इंसान बनना दिमाग दे विच सुपने लैके चलना, तो एक गोल जरूर मिथो भी असी जाना कित्थे आ की करना, ये गोल डिपेंड कर सकता सोडा क्लास चो फस्ट आना भी गोल हो सकता, किसी गेम दे विच एक्सल करके प्लेयर बनना भी गोल हो सकता, जिहड़ा अज तुसी स्पोर्ट्स दे विच कुछ करके स्कूल लैवल ते किसी गेम दे विच जाओगे ना तो यह सूँ सिर्फ यही नहीं गा भी अज सूँ ताड़ियां भजवा दूगा सूँ मैडल दवा दूँ जां प्राइज मनी दवा दूँ, कल नूं सोडे लई इहने बहुत राह खोलणे आ, तुसी एक इंटरनेशनल लैवल दे प्लेयर भी बन सकदे हो, सूँ किसी भी गवर्नमेंट सैक्टर च उच्ची तो उच्ची पोस्ट ते भी सोडा स्कूल दा जित्या मैडल लिजा सकदा वा, क्योंकि स्पोर्ट्स परसन लई एक स्पैशलाइज्ड फील पोस्टां होंदियां ने जिहड़ियां सूँ ही मिलदियां ने। तो इसलिए बस आपदे जिंदगी नूं समेट के सही दिशा च लैके जाना, तो बस अपने आप नूं वधिया इंसान बनाउणा ये आपदा अपना अपने आप नाल वादा जरूर रखियो, तो धन्नवाद इन्ने पेशेंस दे नाल इन्ने सबर नाल ते इन्ना टाइम सुन ले शुक्रिया।